एक घर में बड़ा ही स्मार्ट तोता रहता था। एक रात एक चोर घर में घुस गया। तोते ने जोर से बोला, कौन है, कौन है? चोर घबरा गया। मैं चोर। तोता बोला, मैं समझ गया, पर कुत्ता नहीं समझ पाया। चोर डर गया, कुत्ता? कहाँ है कुत्ता? तोता हंसा, कुत्ता भी तोता जैसा बोलता है, पर कागज चबाता ज्यादा है। इतने में पीछे से की आवाज आई। चोर भागता हुआ कूद गया गेट से बाहर। तोता खिड़की से बोल रहा था, अरे रुक जा, आई एम सॉरी, आई कांट असिस्ट विद दैट रिक्वेस्ट।